વેસુના આગમ શોપિંગ સેન્ટર ખાતે કૌટુંબિક ભત્રીજા સાથે ચાની લેજ પર બેઠો હતો આ દરમિયાન ત્રણ યુવાનો મોપેટ પર આવ્યા હતા જે નાનિયા હત્યાથી હુમલો કર્યો હતો જેથી નાનિયાને ગંભીર રીતે ઇજાગ્રસ્ત હાલતમાં ખાનગી હોસ્પિટલ લઈ જવામાં આવ્યો હતો જ્યાં તબીબય તેને મૃત જાહેર કર્યો હતો તો બીજી તરફ પોલીસે સમગ્ર હત્યાનો ગુનો નોંધી તપાસ હાથ ધરી હતી એમાં સીસીટીવીના આધારે આરોપીઓ મહારાષ્ટ્ર તરફ નાસી ગયો સામે આવ્યું છે જેથી પોલીસે ટીમ મોકલીને આરોપીને ઝડપી લીધા હતા

नंदुरबार महाराष्ट्र से अरेस्ट किया तीनों आरोपी प्रदीप उर्फे सेंडी भोलानाथ शुक्ला ये एस एम आवास पिपलोद में रहता है और मूल रूप से ये प्रयागराज यूपी का है शुभम प्रेमनाथ दुबे उर्फे दामोदर ये यहाँ डिंडोली में रहता है और ये भी मूल रूप से प्रयागराज यूपी का है तीसरा आरोपी सुनील सिंह उर्फे टाइगर राणा प्रताप सिंह राजपूत ये वेड रोड सूरत में रहता है और मूल रूप से गाजीपुर यूपी का है ये तीनों आदमी जो मरण जनार है उसको प्रदीप उर्फे सैंडी भोलानाथ शुक्ला है उसने करीब छः महीने पहले पचास हज़ार रुपये उधार दिए थे और उसको लेके कई बार इनमें आपस में बहस हुई और गई काल रात को मरण जनार ने इनको यहाँ पे आब चौकड़ी पे बुलाया था कि अपने पैसे ले जाओ तो ये लोग सात बजे वहाँ आए सात बजे से दस बजे तक कई बार कॉल किया और ये तीनों जो आरोपी हैं वो नशे की प्रवृत्ति वाले हैं उस समय भी इन्होंने नशा किया हुआ था बाद में ये तीनों आरोपी रात को सुनील उर्फिर टाइगर का जो विश्व में घर है वहाँ पे जाके रात को सो गए वहाँ भी इन्होंने रात को दारू पी अर्ली मॉर्निंग ये लोग उठे तो ये उसी में थे सुबह उठ के इन्होंने फिर से दारू पी और उसको ढूंढने के लिए निकले तो ये पहले आबवा गए वहाँ पे उसको कई देर तक उसकी रेकी की उसके बाद जब वो आबवा से निकला तो पीछे पीछे बाइक पर उसको फॉलो किया जब वो आगम शॉपिंग कॉम्प्लेक्स पे एक अपने परिचित के पास बैठ के चाय पी रहा था उस टाइम पर इन्होंने पहले से चाकू लिए हुए थे नशे में थे तो तीसरा जो आरोप आरोपी है सुनील सिंह उर्फ टाइगर उसने बोला कि आज इसको निपटा देते हैं दो दिन से हैरान कर रहा है तो चाकू से इन तीनों ने ताड़पतोड़ उस पर हमला किया और इसमें मरण जना रहे उसकी डेथ हो गई इन तीनों को नंदूरबार रेलवे स्टेशन से हमारी टीम ने नंदूरबार पुलिस की मदद से और हमारी क्राइम की टीम इन सब ने मिल और वहाँ से तीनों को कस्टडी में लिया और अभी पुलिस स्टेशन में आगे का प्रोसीजर इनका चालू किया जा रहा है इन्वेस्टिगेशन પકડાયેલા આરોપીઓએ પોલીસની પૂછપરછમાં મરનાર વ્યક્તિને પચાસ હજાર રૂપિયા આપ્યા તે પૈસા ન આપી અવારનવાર વાયદા કરતો હતો જે બાબતે અદાવત રાખી તેની હત્યા હોવાની કબૂલાત કરી છે અથવા તો પોલીસે આ મામલે વધુ તપાસ હાથ ધરી છે અઝહર ખુરશી સાથે હર્ષદ શેઠા